Hi friends, welcome to yet another video of what I ate in a day. So today I started my day with the black coffee क्योंकि मैंने कल फास्ट रखा था तो और मैंने सोचा कि ब्लैक कॉफ़ी से डे स्टार्ट करते हैं एंड आफ्टर दैट दीदी ने बहुत अच्छे आलू के पराठे बनाए थे सो आई कुडंट स्टॉप माई सेल्फ तो मैंने एक आलू का पराठा लिया उसके साथ मैंने थोड़ी कॉफ़ी ले ली थी एंड आई फॉरगॉट टू रिकॉर्ड दैट सॉरी अबाउट दैट। फिर मैंने लंच में खाया राजमा चावल और थोड़ा राजमा चावल हैवी हो गया था तो रात में मैंने जस्ट ग्रीन टी ली। थैंक यू, प्लीज़ डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।